2024। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या है, लब साउंड ऑफ द हार्ट, जो कि हमें पता है कौन सा साउंड होता है, साउंड वन, और किसके बाद प्रोड्यूस होता है, तो ये होता है क्लोजर ऑफ ए वी वॉल्व। ठीक है, यानी ये आपके सर्कुलेटरी सिस्टम का यहाँ पे टॉपिक आपको मिलता है कहाँ, तो आपके क्लास 11th एनसीईआरटी का ये आप देखने को मिलेगा। साउंड वन क्लोजर ए वी वॉल्व क्लोज होंगे कब, जब एट्रियल सिस्टोल एंड हो चुका हो। ठीक है, और आपके वेंट्रिकल सिस्टोल बिगिन होने को है, या फिर जो एट्रियल डायस्टोल है वो बिगिन हो चुका है। तो ये कोई भी टर्मिनोलॉजी आ जाए आप ढूंढ लीजिएगा, है ना। बोलेंगे एट्रियल सिस्टोल के एंड पे, वेंट्रिकल सिस्टोल के राइट बिफोर, बिगिनिंग से बेटर है कि हम यहाँ राइट बिफोर लिख लें, है ना, राइट। और एट्रियल डायस्टोल के बिगिनिंग के पहले यहाँ पे होना चाहिए। तो देखेंगे क्या है यहाँ पे, क्लोजर ऑफ सेमिलुनर वॉल, जी नहीं, इससे तो नहीं होगा। ये जो है साउंड, दूसरे साउंड आ सकते हैं यहाँ से। देन ओपनिंग ऑफ ट्राइकस्पिड बाइकस्पिड, नहीं, ओपनिंग से कभी भी साउंड प्रोड्यूस नहीं होता। दैट इज ओपनिंग ऑफ सेमिलुनर, अगेन नहीं, है ना, हमेशा ढूंढे क्लोजर। ट्राइकस्पिड बाइकस्पिड, जी हाँ बिल्कुल ये रहेंगे। एवी वॉल्स जो है इनको कहा जाता है। बाइकस्पिड का एक और नाम है, एम से शुरू होता है। डू लेट मी नो इन द कॉमेंट्स कि वो क्या है, राइट। सो आई होप यू आर एबल टू अंडरस्टैंड। कीप लर्निंग विद मैथ सिंपल।